नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हेल्थ एंड क्योर चैनल। मैं आपका दोस्त अंकित आर्य आज आपको बताऊंगा खांसी के बारे में। दोस्तों, अगर आप भी खांसी से ग्रस्त हैं, खासकर धसके से, आपने देखा होगा इंसान दिन में सही रहता है और शाम को भी सही रहता है, मगर जैसे ही रात होती है और रात को उसे एकदम से धसका सा लगता है और खांसी होती रहती है और निरंतर होती ही रहती हैं। गला थक जाता है खांस खांस कर, क्योंकि यह एक बहुत ही गंभीर समस्या है, खासकर धसके की। तो दोस्तों, ऐसी स्थिति में आपको करना क्या चाहिए? दोस्तों, अगर आप एलोपैथी का प्रयोग यहाँ पर करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई फ़ायदा होगा, क्योंकि मैंने भी इसका फ़ायदा उठाया था और मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ इसका। तो इसमें आयुर्वेद में ही इसका एक भरपूर इलाज है, जिसे आप प्रयोग में ला सकते हैं। तो दोस्तों, आज बात करते हैं इसी के ऊपर। दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको लेनी है 5 ग्राम काली मिर्च। जी हाँ, और आपको उसे काली मिर्च को पीस लेना है और आपको लेना है 2 चम्मच शहद। जी हाँ, आप 3 चम्मच भी शहद यहाँ पर ले सकते हैं। और आपको लेना है लगभग एक छोटा टुकड़ा अदरक के रस का। आपको अदरक को कूट कर उसका रस निकाल लेना है एक टुकड़े में से। जी हाँ, लगभग ये टुकड़ा 50 ग्राम का बैठेगा। और आपको इन तीनों चीज़ों को आपस में मिला लेना है। मिलाने के बाद में आपको इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद में आपको क्या करना है, आपको सुबह इसे चाटना है खाली पेट। और याद रहे, इसके बाद इसके पहले आधे घंटे 45 मिनट से ज़्यादा आपको 45 मिनट के बाद या इसके 45 मिनट पहले आप पानी से पी सकते हैं और 45 मिनट के बाद पानी पी सकते हैं। इसके पीछे आपको इसे खाने के पीछे, चाटने के पीछे आपको पानी बिल्कुल नहीं पीना है, आपको कुछ खाना भी नहीं है। तभी यही दवाई आपको आपका काम करेगी। और दोस्तों, आप लगातार 7 दिन इसे लीजिए और मैं लिख कर देता हूँ, मैं गारंटी देता हूँ कि इस नुस्खे से आपको कभी भी जीवन में खांसी नहीं होगी। खुद का आजमाया हुआ है और यह मेरा परिचित है। आप इसका अवश्य इसका लाभ उठाइए और अपने कमेंट्स हमें दीजिए। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए दोस्तों, अंकित आर्य का धन्यवाद।